हेलो फ्रेंस और वेलकम बैक टू माय चैनल सिंपली रूची फ्रेंस आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही इंट्रेस्टिंग वीडियो लेकर आई हूँ जिसमें मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ कि किस तरह से आप अपनी किसी भी प्रिंटेड कुर्ती क को दे सकते हैं नया स्टाइलिश लुक आज मैं आप लोगों के साथ जो कुर्ती शेयर करने जा रही हूँ यह कुर्ती मैने रीसिंट्ली आप लोगों के साथ एक खॉल tastी में शेयर की थी जो कि मैंने वामसी से ये कुर्ती Amazon से मंगवाई थी और मैंने आप लोगों को वियर करके भी दिखाई थी ये कुर्ती ये जो कुर्तियां होती है ये printed कुर्तियां होती है बट आप यहाँ पर देख रहे होंगे कि यहाँ पर ये कुर्ती तो embroidered है अब यहाँ पर embroidery कैसे हो गई है तो friends मैं आप लोगों के साथ share करना चाहती हूँ कि मैंने white color के cotton thread से all over कुर्ती में जहाँ जो भी printed area था मैंने उसके corners में कुछ middle में मैंने अपने हिसाब से यहाँ पर running stitch से embroidery कर दी है आप देख सकते हैं यह देखे इसके जो corners है इसके जो middle part है circles बने हुए है all over जो designing है मैंने वहाँ पर all over running stitch से embroidery कर दी है and running stitch friends बहुत ही जादा easy and बहुत ही simple होती है and आप इसे easily कर सकते हैं जिस तरह से हम सिलाई लगाते हैं हाथ की उसी तरह से यह हो जाती है and friends इसका जो sleeve area था वहाँ पर मैंने पहले button whole stitch से यहाँ पर stitching कर ली है then मैंने यहाँ पर tassels बना कर same thread से same white color के cotton thread से मैंने यहाँ पर tassels बना कर भी लगा दिये है and इसका जो diamond area है friends मैंने वहाँ पर भी tassels बना कर attach कर दिये है जिससे ना सिर्फ मेरी कुर्ती की height increase हो गई है और इसमें एक नया trendiness भी आ गई है so friends चलिए यह कुर्ती अब हम पहन कर देखते हैं so friends यही था मेरा आज का वीडियो and उम्मीद करती हूँ कि आप सभी को पसंद आया होगा and आप भी अपनी किसी भी simple सी कुर्ती में इस तरह का work करके उसमें tassels लगा करें simple सी embroidery करके उसे एक designer look दे सकते हैं अगर आपको मेरा आज का वीडियो पसंद आये तो उसे जादर स्यादर like करें, share करें और मेरी channel को subscribe करें till then keep watching, be happy, take care and bye